हाईवे क्लासेस में आपका स्वागत है। आज जो है हमें 40 क्वेश्चन है जो भूगोल के हैं, इसमें हिस्ट्री का भी है, इतिहास का है, पॉलिटी का है। तो सारे जो ऑप्शन है उसको हम डिस्क्राइब करेंगे और बताएंगे क्वेश्चन कैसे आते हैं। उन क्वेश्चन बताएंगे हम आपको कि क्वेश्चन का जो वैल्यू कैसे होता है, जो सारे एग्जाम में आता है। क्वेश्चन तो सारे पढ़ते हैं आप लोग होंगे। जीएस में जो है महासागर है, अथाह सागर है, महासागर है, उसमें से हम आपको जो है 4 क्वेश्चन जो है 40 क्वेश्चन बताते हैं, अच्छे वाले क्वेश्चन, जो क्वेश्चन आपके आने वाले हैं, जिससे कि आपको एग्जाम में हेल्प मिले। क्योंकि ढेर सारा क्वेश्चन पढ़ने से क्या फ़ायदा, कन्फ्यूजन होता है हमारा कि कौन सा क्वेश्चन सही है, कौन सा गलत है ना। तो आप लोगों के हम कम समय में जो है अधिक से अधिक अध्ययन कराने की कोशिश करेंगे और क्वेश्चन हम वही डिस्क्राइब अधिक करेंगे जो क्वेश्चन आने वाले होंगे। ठीक है, तो ध्यान रखिए आप लोग कि जो हम क्वेश्चन बताते हैं आपको, जो क्वेश्चन आने वाले होंगे। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन देखो दे रखा हमारा है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा होता है। ठीक है ना, तो हम बात करते हैं द्वीप क्या होते हैं। देख लो जरा हमारा द्वीप क्या होता है, प्रायद्वीप क्या होता है और ठीक है महाद्वीप क्या होता है। ठीक, तो पहले हम लोग बात करेंगे महाद्वीप के बारे में। ठीक है, महाद्वीप हो गया एक हमारा महाद्वीप। ठीक, अब नंबर 2 बात करते हैं हम लोग, क्या होगा हमारा प्रायद्वीप हो जाएगा। ठीक, नंबर 3 क्या होगा हमारा द्वीप क्या होता है। ठीक, द्वीप क्या होते हैं। तो जैसा कि आपको पता होगा ना कि हमारा पृथ्वी जो है, पृथ्वी जो हमारी है 7 भूखंडों में बटी हुई है। आपको पता होना चाहिए था कि पृथ्वी पहले क्या था हमारा, एक छोटा सा, ये हमारी जो थी ये पृथ्वी थी हमारी पहले, इसको बोलते हम लोग हैं, इसको बोलेंगे हम लोग पैंथालासा, पैंथालासा या पैंजिया। ठीक, तो जब पैंथालासा पैंजिया ऐसा एक कोई क्रिया हुई, गैसों का हुआ, तो ये 2 भागों में टूट गया। ठीक है ना, ये क्या हुआ हमारा 2 भागों में टूट गया, 2 भागों में टूट गया। ये सागर हमारा था, ये हमारा जल था भाई। ठीक, ये समुद्र हो जाएगा हमारा, पूरा पानी हो जाएगा, ये हमारा ये पानी हो जाएगा। इसे बोलते हैं हम लोग अंगारा लैंड, इसे बोलते हैं हम लोग गोंडवाना लैंड। ठीक, 2 भागों में बटी। इस प्रकार से हम बात करते हैं हम लोग महाद्वीप कितने हमारे 7 महाद्वीप हो जाएंगे। देखते हैं हम लोग कौन कौन महाद्वीप होंगे। ठीक है, जो महाद्वीप हमारे 7 होंगे, देखो पहला क्या होगा हमारा एशिया महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, एशिया अफ्रीका, फिर उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, उत्तरी अमेरिका हो जाएगा हमारा। फिर नंबर 4 हमारा हो जाएगा दक्षिणी अमेरिका हो जाएगा। ठीक, नंबर 5 हमारा हो जाएगा आर्कटिक, आर्कटिक हो जाएगा हमारा। ठीक, फिर हमारा हो जाएगा यूरोप, फिर 7 हो जाएगा हमारा ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, इसे अंटार्कटिक कर लीजिए आप लोग। ठीक, 7 महाद्वीप बटा हुआ हमारा है, जैसे कि पता चल गया हमारा। तो ये क्या हमारा महाद्वीप हो गया। देखो प्रायद्वीप क्या होता है, हम बात करते हैं प्रायद्वीप के बारे में बात करते हैं। ये नोट कर लीजिए आप लोग या इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम बात करते हैं प्रायद्वीप क्या होता है। तो प्रायद्वीप बात करते हैं हम लोग, ये हमारा भारत का नक्शा हो जाएगा। ठीक, ये हमारा भारत का नक्शा हो जाएगा, इसे पता होगा। इधर क्या पड़ता हमारा, इधर पड़ता हमारा बंगाल की खाड़ी। ठीक, इधर पड़ता हमारा अरब सागर, इधर पड़ता हमारा हिंद महासागर, हिंद महासागर। ठीक है, यानी कि भारत की तीनों तरफ क्या है, पानी है,
समुद्र जो है घिरा हुआ, इसे बोलते हैं हम लोग प्रायद्वीप बोलते हैं। ठीक है, तो क्लियर हो गया आपका प्रायद्वीप क्या होता है। जिस भूखंड की तरफ क्या होगा, तीन तरफ से मतलब समुद्र से घिरा हो, उसे क्या बोलते हैं हम लोग, प्रायद्वीप बोलते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग थोड़ा सा इसी के बारे में थोड़ा सा। द्वीप किसे कहते हैं? द्वीप की बात करें हम लोग, जिस भूखंड के चारों ओर क्या होना चाहिए, पानी होना चाहिए। भूखंड चारों ओर समुद्र से घिरा होता है, उसे क्या बोलते हैं हम लोग, द्वीप बोलते हैं। ठीक है ना, क्या बोलते हैं इसे हम लोग, द्वीप बोलते हैं। तो क्लियर हो गया आपका द्वीप। ठीक, अब देखो क्वेश्चन कह रहा है हमारा विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा होगा हमारा, तो हमारा आंसर होगा ग्रीनलैंड। क्या होगा हमारा सबसे बड़ा द्वीप हो जाएगा ग्रीनलैंड। ठीक है ना, ये सुमात्रा दे रखा है हमारा, सुमात्रा क्या होगा, इंडोनेशियम पड़ता है। सुमात्रा क्या पड़ता है हमारा, इंडोनेशियम का ही द्वीप है एक। ठीक है, और जावा जो होता है हमारा इंडोनेशिया का सबसे अधिक जनसंख्या वाला जो है द्वीप है। अगला क्वेश्चन देखते हैं नंबर 2, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा होगा। तो हम बात करते हैं हम लोग, आगे बढ़ाने की बात करते हैं हम लोग। क्वेश्चन में देखो 2 नंबर दे रखा है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य। तो हम देखो राज्य के पढ़ने से पहले क्या पढ़ते हैं हम लोग, विश्व के जो देश हैं, नंबर 1 कौन है, नंबर 2 कौन, नंबर 3 कौन, नंबर 4 कौन, वो देख लेते हैं। क्वेश्चन आता भी आपका है कि नंबर 2 पे कौन क्षेत्रफल किसका है, नंबर 3 पे किसका है। ठीक है ना, तो फिर थोड़ा सा देखते हैं, 2 सेकंड लगेगा, इसको देखते हैं जरा। एक ट्रिक हमारी है, रुक चीन अब आ भारत। ठीक, तो रा से क्या होगा हमारा, रा से हो जाएगा रूस। ठीक, क्या होगा हमारा, रूस। का से क्या होगा हमारा, कनाडा। और चीन तो दे ही रखा हमारा। ठीक, फिर आ से क्या होगा हमारा, अमेरिका। बा से क्या होगा हमारा, ब्राज़ील। ठीक, तो पहले क्या होगा, रूस। नंबर 1 हमारा रूस हो जाएगा, नंबर 2 कनाडा, नंबर 3 चीन, नंबर 4 अमेरिका, नंबर 5 ब्राज़ील, और नंबर 6 क्या होगा हमारा, ऑस्ट्रेलिया। ठीक, 7 नंबर क्या होगा हमारा, भारत हो जाएगा। क्लियर हो गया। तो भारत का स्थान विश्व में क्या होगा, 7वां हो जाएगा। विश्व की बात करेंगे हम लोग, तो भारत का स्थान क्या है, 7वां हो जाएगा। ठीक, ये नोट कर लीजिए आप लोग, क्वेश्चन आता भी है। अब देखो क्वेश्चन आता है, विश्व का जो है भारत में, विश्व का भारत में क्षेत्रफल तो कितना होगा हमारा, 2.4% है। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन। अब हम बात करते हैं हम लोग कि भारत की बात करते हैं कि राज्यों बात, नंबर 1 राज्य क्या होगा हमारा, राजस्थान हो जाएगा। नंबर 1 हमारा हो जाएगा राजस्थान। नंबर 2 हमारा हो जाएगा मध्य प्रदेश। ठीक, नंबर 3 हो जाएगा हमारा महाराष्ट्र। नंबर 4 हो जाएगा हमारा उत्तर प्रदेश। ठीक है, ध्यान रखिए आप लोग, उत्तर प्रदेश हो गया हमारा। तो यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम पता होगा राजस्थान की वसुंधरा राजे जो है, कौन है, वसुंधरा राजे। मध्य प्रदेश में सीएम कौन हमारी हैं, शिवराज सिंह चौहान हो जाएंगे। यूपी कौन हमारे हो जाएंगे, यूपी के हमारे जो है योगी आदित्यनाथ हो जाएंगे। ठीक है, ध्यान रखिए आप लोग। अब देखो सबसे बड़ा राज्य कौन हो गया भारत का, हमारा हो गया राजस्थान। छोटा कौन सा होगा हमारा, छोटा बात करेंगे हम लोग, छोटा होगा हमारा गोवा। गोवा क्या क्षेत्रफल में जो होगा छोटा हो जाएगा, सबसे छोटा। ठीक, ये हमारा हो जाएगा बड़ा, सबसे बड़ा हो जाएगा, ये छोटा हो जाएगा। दोनों क्वेश्चन क्लियर हो गए आपके। अब देखो क्वेश्चन इसमें दे रखा आपका है क्वेश्चन कि सिक्किम के मुख्यमंत्री का नाम क्या है। सिक्किम के कौन है, पवन चामलिंग हो जाएंगे हमारे। और हिमाचल के हैं जयराम ठाकुर हो जाएंगे हिमाचल के। और आपका मणिपुर के हो जाएगा एन वीरेन सिंह। मणिपुर के जो मुख्यमंत्री का नाम क्या है, एन वीरेन सिंह हो जाएंगे। और गोवा के हमारे जो पहले रक्षा मंत्री कौन थे हमारे,
रक्षा मंत्री थे हमारे मनोहर पर्रिकर, वो वहाँ के मुख्यमंत्री बन गए हैं। तो फिर से देख लीजिए आप लोग। सिक्किम के कौन हुए हमारे मुख्यमंत्री? पवन चामलिंग हो जाएंगे। हिमाचल के हैं जयराम ठाकुर। मणिपुर के हो जाएंगे एन वीरेंद्र सिंह हो जाएंगे। गोवा के मनोहर पर्रिकर। चारों मुख्यमंत्री हो गए। चारों आंसर जो है क्लियर कर दिया हमने आपको। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन दे रखा हमारा है, भारत का स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है? अगर हम बात करते हैं हम भारत के बारे में, तो भारत का स्विट्जरलैंड की बात की गई है, ठीक है ना। देख लीजिए आप लोग। यहाँ पर आपको ब्यूटी मिलेगी जब आप, जैसे कि हमारे यहाँ जब आप ऊपर जाएंगे भारत में, मतलब हिमाचल हो गया, श्रीनगर हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, सुंदरता आपको यहाँ पे मिलेगी, ठीक है। अच्छे अच्छे लोग मिलेंगे, उनकी सुंदरता काफ़ी अच्छी होगी, मतलब कि मौसम का भी प्रभाव अच्छा पड़ता है। और बात करते हैं हम लोग भारत का, क्वेश्चन कह रहा था भारत का स्विट्जरलैंड कहते हैं तो कश्मीर कहते हैं, ठीक। वहाँ का मानसून अच्छा होता है। प्रायद्वीप भारत की, नंबर क्वेश्चन देखिए 4 देख लिया हम लोग। प्रायद्वीप भारत की सबसे लंबी नदी कौन होगी? तो सुन लीजिए आप लोग, प्रायद्वीप भारत की बात करते हैं हम लोग। प्रायद्वीप भारत हमारा क्या होगा? ये वाला हिस्सा होगा, इसे क्या बोलते हैं हम लोग? प्रायद्वीप बोलते हैं, ठीक। किधर क्या होगा हमारा? बंगाल की खाड़ी, ठीक। इधर बोलते हैं हम लोग अरब सागर, इसे क्या बोलते हैं हम लोग? हिंद महासागर। क्लियर हो गया? इसे क्या बोलते हैं हम लोग? प्रायद्वीप बोलते हैं। ये प्रायद्वीप खंड का होगा। ये जो है गोंडवाना लैंड का भाग है, ध्यान रखिए आप लोग, गोंडवाना लैंड का भाग है। जो अफ्रीका से अलग करके ये हुआ तो जुड़ गया। अब क्वेश्चन देखो दे रखा हमारा है, प्रायद्वीप भारत की सबसे लंबी नदी कौन होगी? तो बात करते हैं हम लोग, गोदावरी हो जाएगी। गोदावरी क्या होगी हमारी? सबसे लंबी नदी हो जाएगी। गोदावरी की लंबाई कितनी देख लीजिए आप लोग, गोदावरी की 1465 किलोमीटर, ठीक। क्वेश्चन ये भी आता है कि भारत में सबसे लंबी बहने वाली नदी कौन होगी? तो क्या होगी हमारी? गोदावरी हो जाएगी। और क्वेश्चन आता है कि भारत की वृद्ध गंगा किसे कहते हैं हम लोग? तो किसे कहते हैं? गोदावरी कहते हैं। गोदावरी क्या बोलते हैं हम लोग? वृद्ध गंगा बोलते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन हम लोग। क्वेश्चन उसमें देखो दे रहा कावेरी। जो कावेरी नदी कहाँ निकलती है हमारी? कावेरी निकलती है हमारी, देखो बात करते हैं हम लोग कावेरी नदी की है। कावेरी नदी हमारी जो है ब्रह्मगिरी पहाड़ से निकलती है और कर्नाटक और तमिलनाडु 2 राज्यों में बहती है, ठीक। ध्यान रखिए आप लोग। अब बात करते हैं गंगा नदी की लंबाई कितनी है? गंगा नदी की लंबाई कितनी होगी हमारी? तो देख लेते हैं हम लोग, गंगा नदी की लंबाई कितनी है। गंगा नदी जो है उत्तराखंड से निकलती है हमारी। कहाँ से निकलती है? उत्तराखंड से निकलती है, यूके से निकलती है हमारी। इसकी लंबाई कितनी है? 25 किलोमीटर है। 25 किलोमीटर हो जाएगी लंबाई इसकी। ये 5 राज्यों में बहती है। गंगा नदी जो है, गंगा नदी जो हमारी है 5 राज्यों में बहती है, ठीक। अब देखते कौन राज्य होगा। नंबर 1 यूके, ठीक। नंबर 2 यूपी। नंबर 3 बिहार। नंबर 4 झारखंड। नंबर 5 पश्चिम बंगाल, ठीक है। गंगा नदी क्या है? 5 राज्यों में बहती, ध्यान रखिए आप लोग। अब देखो क्वेश्चन कह रहा था हमारा गोदावरी हो चुका, कावेरी हो चुका, ठीक है। सारे क्वेश्चन हो चुके हैं, आंसर देखिए। भारत की सबसे बड़ी ताजे जल की झील कौन होगी? तो बात करते हैं लोग झीलें की बात करते हैं, थोड़ा सा झीलों के बारे में ना देखते हैं लोग, झीलें कैसी झीलें होती हैं। झीलें जो हैं 5 प्रकार की होती हैं, देख लीजिए आप लोग।
झीलें कितनी होती है? 5 प्रकार की होती है। एक तो होता है पवनों द्वारा हो जाएगा हमारा, पवनों द्वारा हो जाएगा। नंबर 2 क्या होगा हमारा? नदी के द्वारा। और नंबर 3 हो जाएगा हमारा समुद्री लहरों द्वारा, समुद्री लहरों द्वारा, ठीक। और नंबर 4 हो जाएगा हमारा ज्वालामुखी द्वारा। फिर नंबर 5 हो जाएगा हमारा कृत्रिम झील, कृत्रिम झील। 5 प्रकार की झील होती हैं। बात करते हैं हम लोग पवनों द्वारा की बात करते हैं हम लोग हैं, जैसे कि राजस्थान देखा हो, राजस्थान में हम बात करते हैं। राजस्थान में जो बालू का टीला होता है ये वाला, उसको रेत क्या करती है? उड़ा देती है पूरा। ये रेत जो होती है उड़ा देती है। ये जो वर्षा होती है तो पानी इसमें क्या होता है? जल भर जाता है, ठीक है ना। ये क्या होती है? झील बन जाती है। तो क्या होगा? पवनों से झील हो गए। अब जब नदी की बात करते हैं, नदी द्वारा झील कैसे बनती है हमारा? नदियाँ जो है, जो नदी हिमालय से निकलती है वो क्या करती है? विसर्पण करती है, तथा वो जो है नदियाँ जब नदी अगर बात करते हैं, नदी जो है हिमालय से निकलती है तो होता है जैसे कि वो अपने मार्ग में आने वाले सभी को काट देती है, ठीक है ना, और चीर कर निकलती है। तो हम बात करते हैं जब नदी हिमालय से निकलती है तो क्या होती है? बहुत इसका ऐसे विसर्पण करती है, ठीक है ना। जब वो विसर्पण करेगी इस प्रकार से, ठीक, तो कभी कभी नदी क्या करती है? ये रास्ता बना लेती है, ये रास्ता है, ये क्या होगी? इसे बोलते हैं झील। ये झील बन गई, ठीक। नदी से बह जाएगी, नदी से पानी से बह जाएगा तो ये क्या होगी? झील हो जाएगी। इसे बोलते हैं हम लोग, ये होती है जम्मू कश्मीर में, उसे बोलते हैं गोखुर झील बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे? गोखुर झील, ठीक है। ध्यान रखिए आप लोग। समुद्री लहरें देखते हैं हम लोग, इससे कैसे झील बनती हैं। जब देखो हमारा ये हो गया, तट हो गया, और समुद्री लहरें क्या करती हैं? अपना जो पानी है ढकेलती अंदर है, ठीक है ना। जो पानी अंदर चला आता है इस प्रकार से जलाया जाता है। समुद्री लहरें क्या उसको मतलब बराबर कर देती हैं मिट्टी से, तो ये क्या होगा? इसे बोलते हैं झील। ज्वालामुखी देखो कैसे होता है। ज्वालामुखी की बात करते हैं हम लोग हैं अगर, ज्वालामुखी पहाड़ होता है, पर्वत होता है, ठीक है ना। इसके अंदर मलबा जो होता है बाहर निकल जाता है जिसके बारे में, तो ये क्या होता है? ये खाली हो जाता है। ये क्या होता है? अंदर खाली हो जाता है। जब पानी बरसता है तो पानी इसके अंदर भर जाता है, ठीक है। तो इसे क्या बोलते हैं? ज्वालामुखी। कृत्रिम क्या होता है? कृत्रिम बात करेंगे हम लोग तो कृत्रिम बात करते हैं 2 पहाड़ों के बीच इस प्रकार से पहाड़ होंगे हमारे, ठीक है ना। इस प्रकार से यहाँ बांध लगा देते हैं हम लोग। पीछे क्या जलाशय जो होता है उसे क्या बोलते हैं हम लोग? कृत्रिम झील बोलते हैं। ये मानव द्वारा झील हो गई। तो झील आपकी हो गई, ध्यान रखिए आप लोग। अब तो क्वेश्चन देखते हैं हम लोग हैं। हाँ, भारत की सबसे बड़ी ताजी पानी झील क्या होगी हमारी? बुलर झील हो जाएगी। बुलर झील कहाँ पड़ेगी हमारी? जम्मू एंड कश्मीर होगा। चिल्का झील कहाँ होगी हमारी? उड़ीसा हो जाएगी। डल झील कहाँ होगी हमारी? डल झील भी आपकी जो होगी, ठीक है। तो देवताल। अब देखो 2 क्वेश्चन समझ लीजिए आप लोग। अगर हम बात करते हैं सूरज ताल और चंद्र ताल, ये केवल हमारे हिमाचल मिलेंगे। सूरज ताल और चंद्र ताल हमारे केवल हिमाचल मिलेंगे। बाकी जो सारे ताल होंगे कहाँ मिलेंगे हमको? उत्तराखंड में मिलेंगे, ठीक है। ध्यान रखिए आप लोग। सूरज ताल, चंद्र ताल जो होंगे हमारे कहाँ मिलेंगे हमको? हिमाचल मिलेंगे। और जो बाकी सारे ताल कहाँ मिलेंगे हमको? उत्तराखंड मिलेंगे, ठीक है। ध्यान रखिए आप लोग। क्वेश्चन आता भी है तो सारे ताल मत लगा दीजिए आप लोग उत्तराखंड में। केवल सूरज और चांद जो होते हैं हमारे ताल, ये केवल हमारे मिलेंगे हिमाचल में। बाकी सारे ताल कहाँ मिलेंगे हमको? उत्तराखंड मिलेंगे, ठीक है। तो बात करते हैं हम लोग। अच्छा हाँ, सुन लीजिए। अगर क्वेश्चन आता है नाग नागिन झील कहाँ मिलेगी? जैसे नाग नागिन झील तो क्या होगा? जम्मू एंड कश्मीर। शेष नाग झील है ना, भाई नाग झील। इसे अगर नाग नागिन लिखा हो लास्ट में तो कहाँ लगा दीजिए आप लोग? जम्मू एंड कश्मीर जो है, आंख बंद करके मार दीजिए, उसका आंसर वो टिक हो जाएगा, ठीक है। जयसमंद राजसमंद झील होगी, वो कहाँ होगी हमारी? राजस्थान में हो जाएगी। राजा महाराजा का नाम लिखा हुआ है तो किसका नाम होगा हमारा? राजस्थान चले जाएगी, वो झील राजस्थान की होगी, ठीक है। तो आपको क्लियर हो गया होगा। सारी झील क्लियर करा दी हमने, कैसे झीलें बनती हैं, फिलहाल सब कुछ हो गया हमारा। अब हम बात करते हैं अगला क्वेश्चन, देखिए हमारा। भारत का सबसे बड़ा कृत्रिम झील कौन होगा? गोविंद सागर। अगर बात करें हम कृत्रिम झील बात कर रहे हैं तो गोविंद सागर जो हमारा क्या पड़ता है? हिमाचल पड़ता है, ठीक है। हिमाचल में पानी जो है इकट्ठा कर दिया गया है। 2 झीलें हैं, 2 मतलब पहाड़ी के बीच में बांध बना दिया गया है। पीछे जलाशय, बहुत बड़ा जलाशय होता है, उसके पीछे क्या होता है? जलाशय, पानी भर जाता है और क्या होता है? वो झील का काम करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। विश्व की सबसे लंबी नदी कौन होगी हमारी? तो विश्व की सबसे लंबी नदी कौन होगी हमारी? नील हो जाएगी।
अगर बात करते हैं विश्व की सबसे लंबी नदी कौन होगी हमारी, नील नदी हो जाएगी। चौड़ी नदी की बात करते हैं हम, क्योंकि जिसकी चौड़ाई अधिक होगी तो क्या होगी हमारी, अमेजन नदी हो जाएगी। ध्यान रखिए आप लोग, विश्व की सबसे लंबी नदी क्या होगी हमारी, नील हो जाएगी। अगर हम बात करते हैं विश्व की सबसे चौड़ी नदी कौन होगी हमारी, तो अमेजन नदी हो जाएगी, जो कि हमारी सबसे चौड़ी नदी हो जाएगी। ठीक है, गंगा कहाँ बहती है हमारी, भारत में बहती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा होगा। ठीक है ना, तो बात करते हैं महासागर की, हम लोग बात करते हैं। 5 महासागर है हमारे, देख लीजिए आप लोग। तो नंबर 1 क्या होगा हमारा, प्रशांत महासागर। ठीक, नंबर 2 हो जाएगा हमारा अटलांटिक महासागर। ठीक, नंबर 3 हमारा हो जाएगा हिंद महासागर। नंबर 4 क्या हो जाएगा हमारा, अंटार्कटिक महासागर। और नंबर 5 क्या हो जाएगा हमारा, आर्कटिक महासागर। ठीक है, ध्यान रखिए आप लोग। तो पहले क्या हो गया हमारा, प्रशांत महासागर नंबर 1 हो जाएगा हमारा। नंबर 2 अटलांटिक। क्वेश्चन ये आता है हमारा, कौन सा महासागर है जो इसे हम अंध महासागर कहते हैं, तो क्या बोलते हैं हम लोग, अटलांटिक महासागर को हम लोग अंध महासागर कहते हैं। ये जो हमारा क्या होगा, एस आकार में होगा। ध्यान रखिए लोग, ठीक है, एस आकार में होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग है, विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन होगा हमारा, तो इसका आंसर क्या होगा, 8 में आ जाएगा, प्रशांत महासागर हो जाएगा हमारा। ठीक है ना। अब क्वेश्चन देखो दे रखा है एशिया। एशिया जो हमारा क्या होगा, एशिया जो है विश्व का 30% हिस्सा जो है घेरे हुए है। ठीक है, ध्यान रखिए आप लोग। और एशिया में जो है 50 देश आते हैं। 1000 हाथियों की भूमि किसे कहते हैं, तो किसे बोलते हैं हम लोग, 1000 हाथियों की भूमि लाओस को बोलते हैं, इसे लाओस को बोलते हैं हम लोग। ठीक है ना। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन है, तो क्या बोले हम लोग, बात करते हैं हम लोग विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप। ठीक है ना, किसे बोलते हैं हम लोग, देख लीजिए आप लोग। यहाँ पड़ता हमारा असम, पड़ता हमारा यहाँ पड़ता हमारा असम। इसी में जो पड़ता है एक मांजुली द्वीप, क्या पड़ता है, मांजुली जिला। मांजुली जिला को जो है, मांजुली जिला को जो है नदी जिला घोषित किया गया। अभी असम सरकार ने जो है नदी जिला घोषित कर दिया है। और यहाँ पर देखिए एक चीज़ क्या होती है, रैंप। आपने देखा होगा लड़कियाँ जो कैट वॉक करती हैं, देखा होगा आपने, कैट वॉक जो नहीं होता हमारा, सुंदरिया जो होती है हमारी, वो कैट वॉक करती हैं। यहाँ पर जो है रैंप घाटी बनाती है ब्रह्मपुर नदी, और रैंप घाटी पर ये जो होता है चावल खेती होती है। यहाँ पर क्या होता है, चावल खेती होती है। ध्यान रखिए आप लोग, चावल की खेती होती है। ठीक है, ध्यान रखिए आप लोग। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग हैं, पिरामिड का देश किसे कहा जाता है, तो पिरामिड का देश जो हमारा होगा, पिरामिड का देश बोलते हैं मिस्र को बोलते हैं। ठीक, ध्यान रखिए आप लोग, पिरामिड का देश किसे बोलते हैं हम लोग, मिस्र का बोलते हैं, मिस्र को बोलते हैं। तो अगला देखो चीन देख रखा है, हमारा ऑप्शन दे रखा है चीन। अगर हम बात करेंगे चीन की, बात करेंगे चीन के राष्ट्रपति का नाम क्या है, शी जिनपिंग। शी जिनपिंग जो है, अगर हम बात करेंगे वर्तमान में जो है ये आजीवन जो है वहाँ के राष्ट्रपति बना दिए गए हैं। अगर क्वेश्चन आता है कि अभी हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति जो है जिनको आजीवन राष्ट्रपति बना दिया गया है, तो चीन के जो है शी जिनपिंग है, इनको आजीवन के मतलब ताउम्र के लिए जो है राष्ट्रपति जो है घोषित कर दिया गया। ठीक, ध्यान रखिए आप लोग। अगला इसमें देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन दे रखा हमारा है। ठीक, आगे क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, सोया प्रदेश के नाम से किसे जाना जाता है, तो बात करते हैं सोया प्रदेश बोलते हैं हम लोग मध्य प्रदेश को बोलते हैं। किसे बोलते हैं हम लोग, मध्य प्रदेश को हम लोग सोया प्रदेश बोलते हैं। अब देखो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम क्या हमारा है, शिवराज सिंह चौहान है। ठीक, ध्यान रखिए आप लोग, मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री कौन है, शिवराज सिंह चौहान वहाँ के हैं। और मध्य प्रदेश ने सरकार ने क्या किया, अभी भारत का वह राज्य है जिसने खुशहाली मंत्रालय बनाया। और क्वेश्चन आता है खुशहाली मंत्रालय किसने बनाया, तो मध्य प्रदेश सरकार ने जो है खुशहाली मंत्रालय बनाया। ये कहाँ से लिया गया है, भूटान से लिया गया है। ठीक है, ध्यान रखिए आप लोग,
क्वेश्चन अगर आता है कि लालिमा अभियान कहाँ चलाया गया, तो लालिमा अभियान जो है मध्य प्रदेश सरकार द्वारा चलाया गया है। बच्चों में एनीमिया की कमी बढ़ रही थी, जिससे बच्चों के क्या एनीमिया कमी को दूर करने के लिए वहाँ पर जो है लालिमा अभियान चलाया गया। ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग, क्वेश्चन अगला है जो हमारा दे रखा है हमारा कि विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन होगा। तो बात करते हैं हम लोग विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन होगा हमारा, तो इसका आंसर होगा हमारा सहारा का रेगिस्तान। ठीक है ना। और गोबी का रेगिस्तान क्या होगा हमारा, गोबी जो हमारा होगा विश्व का ऐसा एकमात्र रेगिस्तान है जिसे ठंडा रेगिस्तान भी कहते हैं। ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन इसमें देखो, गोबी कहाँ होगा, चीन और मंगोलिया में होगा हमारा। गोबी जो होगा हमारा चीन और मंगोलिया में पड़ता है, ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए हम लोग कि और अटाकामा कहाँ पड़ेगा, अटाकामा जो हमारा है चिली पड़ेगा। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन होगा, बता चुके थे अभी आपको हमने, तो आर्कटिक महासागर होगा हमारा। विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा होगा हमारा, आर्कटिक महासागर होगा। तो पहला क्या होगा हमारा, प्रशांत महासागर। नंबर 2 हमारा होगा प्रशांत, के बाद क्या होगा अटलांटिक महासागर। नंबर 3 हिंद महासागर। फिर क्या होगा हमारा अंटार्कटिक महासागर। नंबर 5 क्या होगा हमारा आर्कटिक महासागर। ठीक है, 5 महासागर आपके हो गए। अब बात करते हैं हम लोग जो है इसी में, अब बात करते हैं हम लोग जो क्वेश्चन हमारा दे रखा है, भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य क्या होगा हमारा। तटरेखा की बात करेंगे हम लोग तो गुजरात हो जाएगा हमारा, ये पढ़ना हमारा है। गुजरात क्या होगा हमारा लंबी तटरेखा हो जाएगा। ठीक है, तो अब बात करते हैं अगला क्वेश्चन देखो हमारा, बुलंद दरवाजा कहाँ पर स्थित है, तो क्या होगा फतेहपुर सीकरी हो जाएगा। बुलंद दरवाजा हमारा जो है फतेहपुर सीकरी में है। ठीक, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य क्या होगा हमारा, अगर हम बात करते हैं जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य क्या होगा हमारा सिक्किम हो जाएगा। ठीक है ना। और सिक्किम के मुख्यमंत्री का नाम क्या है हमारा पवन चामलिंग हो जाएंगे। ठीक, गोवा के कौन है मनोहर पर्रिकर हो जाएंगे हमारे। ठीक, नागालैंड कौन है नेफ्यू रियो हो जाएंगे, नेफ्यू रियो। और हमारे मणिपुर के एन बीरेन सिंह हो जाएंगे। अब बात करते हैं हम लोग हैं, अच्छा सिक्किम का एक क्वेश्चन आता है, भारत का पहला वह राज्य कौन है जो पूर्ण जैविक राज्य बना। क्वेश्चन ये आता है भारत का पहला राज्य जैविक पूर्ण राज्य जो है जैविक राज्य कौन बना, सिक्किम हो जाएगा। ध्यान रखिए आप लोग, भारत का पहला जैविक राज्य कौन सा बना, सिक्किम बना। अगर क्वेश्चन आता है भारत का वह राज्य कौन है जो शौचालय मुक्त हुआ, सिक्किम भारत का पहला क्या है शौचालय मुक्त हुआ। ठीक, ध्यान रखिए आप लोग, ओडीएफ बोलते हैं इसे हम लोग। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन में कह रहा है हमारा भारत की सबसे ऊंची चोटी क्या होगा हमारा। तो ध्यान रखिए आप लोग, भारत की पूछा है तो क्या होगा भारत की है, तो हम बात करते हैं पहले क्या होगा हमारा MK2K हो जाएगा। ठीक है, देखते थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा, क्या होगा हमारा MK2K, यानी क्या होगा हमारा माउंट एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट। लंबी क्या होगी हमारी सबसे ऊंची होगी माउंट एवरेस्ट 8,850 मीटर हो जाएगा, ये विश्व की हमारी रहेगी। फिर क्या हमारा K2 गार्डविन ऑस्टिन, क्या होगा हमारा K2 गार्डविन ऑस्टिन, ये क्या होगा कंचनजंगा हो जाएगा, कंचनजंगा हो जाएगा। ठीक है, हम बात करते हैं K2 गार्डविन जो ऑस्टिन की ऊंचाई कितनी हो जाएगी हमारी 8,611 हो जाएगी। कितनी हो जाएगी हमारी 8,611 मीटर हो जाएगी हमारी। अगर हम बात करते हैं कंचनजंगा की तो 8,586 हो जाएगी। कितनी होगी 8,586 मीटर हो जाएगा। ठीक, ध्यान रखिए आप लोग, ये विश्व की सबसे ऊंची श्रृंखलाएं हमारी हैं, ऊंची मतलब चोटियां हैं। तो नंबर 1 क्या होगी हमारी माउंट एवरेस्ट, कितनी हो गई 8,850 मीटर हो जाएगी। K2 गार्डविन ऑस्टिन क्या होगी हमारी 8,611 मीटर हो जाएगी। कंचनजंगा हमारी हो जाएगी 8,586 मीटर हो जाएगा। ठीक, ध्यान रखिए आप लोग। अब देखते हैं क्वेश्चन हम लोग अगला, भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा होगा हमारा। अगर बात करते हैं भारत का सबसे लंबा बांध कौन हमारा होगा तो हमारा हो जाएगा हीराकुंड। हीराकुंड क्या होगा हमारा, ये उड़ीसा पड़ता है। ठीक है, महानदी पड़ता है, उड़ीसा में महानदी पर बनाया गया है। तो
लंबा हो जाएगा। और जो भाखड़ा नागल बांध है ये हमारा क्या होगा, ऊंचा हो जाएगा। ये जो है सतलज नदी पर बनाया गया है। ठीक, ध्यान रखिए आप लोग। अगला क्वेश्चन देखो दे रखा हमारा इसी में है, नागार्जुन। अच्छा देख लीजिए, हाँ नागार्जुन जो हमारा बांध होगा, नागार्जुन जो बांध हमारा है कृष्णा नदी पर बनाया गया है। ठीक है, ध्यान रखिए आप लोग। अब हम बात करते हैं हम लोग चीन का शोक किसे कहते हैं। देखो शोक किसे, नदी को शोक भी कहा जाता है, क्योंकि नदी मान लो कभी कभी क्या होती है अपने मार्ग न बहकर क्या होती है वो कई मार्ग में बह जाती है, इस प्रकार क्या होगा वो शोक कहते हैं। ठीक है ना, यानी मार्ग न बह करके जिसे बोलते हैं। देखो 5 शोक है हमारे। अगर हम बात करेंगे कि चीन का शोक किसे बोलते हैं हम लोग, तो चीन का शोक बोलते हैं वांगो नदी को बोलते हैं। अगर हम बात करेंगे असम का शोक किसे बोलते हैं, असम का शोक किसे बोलते हैं, ब्रह्मपुत्र नदी को बोलते हैं। उड़ीसा का शोक ब्राह्मणी नदी बोलते हैं, और पश्चिम बंगाल का शोक दामोदर नदी बोलते हैं, और बिहार का शोक कोसी नदी बोलते हैं। फिर सुने, तो हम बात करते हैं चीन का शोक वांगो नदी, असम का शोक ब्रह्मपुत्र नदी हो जाएगा, और उड़ीसा का शोक ब्राह्मणी नदी हो जाएगा, पश्चिम बंगाल का शोक दामोदर नदी हो जाएगा, बिहार का शोक कोसी नदी। ठीक, ध्यान रखिए आप लोग, सारे शोक हो जाएंगे हमारे। अब हम बात करते हैं, हम लोग क्वेश्चन हमारे दे रखा है कि भारत का मैनचेस्टर किसे कहते हैं। भारत का बात करेंगे तो हम लोग किसे बोलते हैं, अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर बोलते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, भारत सबसे बड़ा प्रायद्वीप क्या होगा, तो क्या होगा हमारा अरब प्रायद्वीप हो जाएगा। सबसे बड़ा क्या होगा हमारा अरब जो होगा प्रायद्वीप हो जाएगा। एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान क्या होगा, ठीक है ना। अगर हम बात करते हैं एशिया का क्या होगा हमारा, तो एशिया का जो हो जाएगा हमारा, एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान हमारा हो जाएगा गोबी हो जाएगा। ठीक है ना, जो चीन और मंगोलिया पड़ता है। अगला देखते हैं हम लोग, तकला मकान कहाँ पड़ेगा हमारा, चीन पड़ेगा हमारा मंगोलिया में, और थार मरुस्थल हमारा भारत में पड़ता है, और अटाकामा पड़ता है हमारा चिली पड़ता है। भारत का सबसे बड़ा डेल्टा क्या होगा हमारा, देखो डेल्टा वह बोलते हैं इसे कि हम बात करते हैं डेल्टा की, नदी जो लास्ट में मुहाने होती है, समझ लीजिए आप लोग डेल्टा किसे बोलते हैं। नदियाँ जो होती है अपने जहाँ से निकलती हैं और लास्ट में अपने मुहाने क्या होती हैं, कई धाराओं में बढ़ जाती हैं। ठीक है, उनका वेग बहुत धीमे हो जाता है, इसे क्या बोलते हैं हम लोग, डेल्टा बोलते हैं। ये जो अपने साथ में मिट्टी वगैरह सब बहा के लाती हैं, ठीक है ना, मिट्टी हो गया, गाज हो गया, सब बहा के लाती हैं, इसे क्या बोलते हैं हम लोग, डेल्टा बोलते हैं। ठीक, ध्यान रखिए आप लोग, ये क्या होता है, डेल्टा कहलाता है हमारा। अगर देखते हैं हम लोग क्वेश्चन इसी में, फिर क्वेश्चन कह रहा हमारा है विश्व की सबसे बड़ी झील कौन होगी, तो कैस्पियन सागर। विश्व की सबसे बड़ी झील क्या होगी हमारी, कैस्पियन सागर हो जाएगी। अगर हम बात करते हैं गहरी झील क्या होगी हमारी, तो बैकाल हो जाएगी। बैकाल क्या हमारी हो जाएगी, गहरी झील हो जाएगी। अगर बात करते हैं हम लोग विश्व की सबसे ऊंची झील, तो क्या होगी, टीटीकाका हो जाएगी। टीटीकाका क्या होगी, सबसे ऊंची झील हो जाएगी। अब देखते हो इसमें दे रखा क्वेश्चन हमारा, सुपीरियर क्या होगा हमारा, ये हमारी हो जाएगी मीठी पानी झील हो जाएगी। विश्व की अगर बात करते हैं सबसे मीठी पानी झील क्या होगी हमारी, सुपीरियर हो जाएगा। ठीक है, ध्यान रखिए आप लोग। आगे देखते हैं हम लोग, भारत का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं, तो भारत का प्रवेश किसे बोलते हैं हम लोग, मुंबई को बोलते हैं। मुंबई को बोलते हैं क्या, भारत का प्रवेश द्वार बोलते हैं। अगर हम बात करते हैं मुंबई जो है किस द्वीप पर बसा हुआ है, तो मुंबई क्या हमारा सालसेट द्वीप पर बसा हुआ है। सालसेट द्वीप पर मुंबई जो है बसा हुआ है। आगे देखते क्वेश्चन हम लोग, विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला। देखो 4 श्रृंखलाएं हमारी हो जाएगी विश्व की। अगर हम बात करते हैं एंडीज क्या होगी, सबसे लंबी हो जाएगी। एंडीज की लंबाई कितनी होगी, बात करेंगे हम लोग 7200 किलोमीटर पड़ेगा हमारा। एंडीज हमारा होगा 7200 किलोमीटर हो जाएगा। फिर देखो दे रखा हमारा क्या है, रॉकी हो जाएगा हमारा 4800 वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है। हिमालय हमारा 2400 वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है। और बात करेंगे हम लोग जो अल्पस हमारा 1200 वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है। ठीक है, चारों क्लियर हो गए, आपको क्वेश्चन होंगे। अब हम बात करते हैं विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर क्या होगा हमारा, माउंट एवरेस्ट। ठीक है ना, माउंट एवरेस्ट क्या पड़ेगा हमारा, सबसे ऊंचा शिखर होगा हमारा। तो माउंट एवरेस्ट की बात करते हैं हम लोग। अगर हम बात करें नेपाली भाषा में क्या कहते हैं इसको, सागर माथा कहते हैं। नेपाली भाषा में क्या कहते हैं इसको, सागर माथा कहते हैं। और हिमालय को अगर बात करते हैं, हिमालय को जो है अफगानिस्तान क्या कहते हैं, हिंदुकुश कहते हैं। पाकिस्तान क्या कहते हैं, सुलेमान कहते हैं। म्यांमार में क्या कहते हैं, अराकानियोमा कहते हैं। और भारत में क्या कहते हैं, हिमालय कहते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया आपका। तो अब बात करते हैं हम लोग हैं भारत की सबसे लंबी नहर क्या होगी हमारी, इंदिरा गांधी नहर। इंदिरा गांधी नहर जो हमारी है सतलज नदी से निकाली गई है, जिसकी जो है अगर बात करेंगे हम लोग राजस्थान के जो है
14 जिलों में पानी जाता है, वहाँ पर सिंचाई की जाती है, जिससे कि वहाँ पर खेती होती है। मिर्च वगैरह हो गया, कपास वगैरह हो गया, वहाँ पर खेती होती है। ठीक, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग हैं, भारत का सबसे छोटा नदी द्वीप उपनंदा किस नदी पर होगा? तो ये हमारा क्या होगा? ब्रह्मपुत्र नदी पर होगा। ब्रह्मपुत्र नदी पर होगा। अब सुन लीजिए आप लोग, ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई कितनी है? ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई कितनी है? 2900 किलोमीटर है। ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई कितनी हो गई? 2900 किलोमीटर हो गई। ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ निकलती है हमारी? ये मानसरोवर झील से निकलती है, चेमांगनू ग्लेशियर। ब्रह्मपुत्र नदी जो हमारी होती है कहाँ निकलती है? आप लोग बताइए जरा, ध्यान करिए। ब्रह्मपुत्र नदी जो हमारी क्या निकलती है? मानसरोवर झील से, चेमांगनू ग्लेशियर से निकलती है। यह जो है तिब्बत में बोलते हैं सांगपो बोलते हैं, तथा अरुणाचल में बोलते हैं दिहांग। क्या बोलते हैं? सो दिहांग बोलते हैं। तथा असम में से ब्रह्मपुत्र बोलते हैं, और जब ये बांग्लादेश प्रवेश करती है तो जमुना बोलते हैं। ठीक है, फिर सुन लीजिए आप लोग, ब्रह्मपुत्र नदी का लंबाई बात करेंगे हम तो 2900 किलोमीटर है। कितनी है? 2900 किलोमीटर हो जाएगी हमारी। यह तिब्बत मानसरोवर झील से निकलती है, जहाँ पर क्या पड़ता है हमारा? चेमांगनू ग्लेशियर होता है। और अगर हम बात करते हैं जब यह तिब्बत पहुंचती तो क्या बोलते हैं? सांगपो बोलते हैं। अगर हम बात करें अरुणाचल क्या बोलते हैं? दिहांग बोलते हैं। और असम में क्या बोलते हैं? ब्रह्मपुत्र नदी बोलते हैं। और जो हम बात करते हैं बांग्लादेश में से जमुना नदी बोलते हैं। ठीक है, ये भारत में क्या है? ये भारत की सबसे चौड़ी नदी होगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, भारत में सबसे लंबी सहायक नदी क्या होगी? यमुना हो जाएगी। यमुना किसकी सहायक नदी है? गंगा की सहायक नदी हो जाएगी। 1345 लंबाई इसकी हो जाएगी। यमुना जो है बंदरपुर से पहाड़ी निकलती है हमारी है, गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी हो जाएगी। ठीक है, अगला देखते हैं हम लोग, भारत का पेरिस किस शहर को कहा जाता है? तो भारत का पेरिस किसे बोलते हैं? जयपुर बोलते हैं। जयपुर क्या हमारा पिंक सिटी होता है। ठीक, 33 क्वेश्चन है, आंसुओं का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? तो क्या बोलते हैं हम लोग? बाब अल मंडाप को बोलते हैं, आंसुओं का प्रवेश द्वार बोलते हैं। ठीक है, ध्यान रखिए आप लोग। तो अगला देखते हैं हम लोग, भारत का सबसे बड़ा मस्जिद, जामा मस्जिद कहाँ होगा हमारा? तो भारत का सबसे बड़ा मस्जिद क्या होगा हमारा? जामा मस्जिद होगा। ये कहाँ पड़ता है हमारा? नई दिल्ली में पड़ता है। ठीक है, भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान क्या होगा हमारा? अगर बात करते हैं भारत का रेगिस्तान क्या होगा हमारा? थार का रेगिस्तान होगा। ये दुनिया का ऐसा रेगिस्तान है जहाँ पर क्या है? जैव विविधता पाई जाती है। ध्यान रखिए, अगर क्वेश्चन आता है दुनिया का ऐसा कौन सा रेगिस्तान है जहाँ पर जैव विविधता पाई जाती है, तो भारत का एकमात्र थार रेगिस्तान है जहाँ पर क्या है? जैव विविधता पाई जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, गोभी का मरुस्थल पता है आपको होगा? चीन और मंगोलिया में पड़ता है, हमारा आंसर हो जाएगा इसका। ठीक है ना, सारा का अफ्रीका हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग, भारत का सबसे बड़ा गुंबज कौन होगा? तो क्या होगा हमारा? बीजापुर हो जाएगा। ठीक है ना, भारत का सबसे बड़ा गुंबज क्या होगा हमारा? बीजापुर हो जाएगा। अब बात करते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा देश, वेटिकन सिटी जो हमारा है 44 जो बोलते हैं हम लोग, 44 हेक्टेयर में बसा हुआ है। ठीक है ना, तो इसे नाम छोटा सा दे दिया गया है। यहाँ पर जो थी हमारा बात करें हम लोग, ये 44 हेक्टेयर में बसा हुआ है। ठीक, वेटिकन सिटी। अब बात करते हैं हम लोग हैं, अगला क्वेश्चन आता है हमारा, मध्य रात के सूर्य को देश क्या कहते हैं हम लोग? तो मध्य रात मतलब आधी रात का सूर्य जहाँ पर चमकता है उसे बोलते हैं नार्वे बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम लोग? नार्वे को जो है आधी रात का वहाँ पे सूर्य चमकता है, इसलिए बोलते हैं हम लोग मध्य रात का देश किसे बोलते हैं हम लोग? सूर्य जहाँ पे चमकता है नार्वे बोलते हैं। सबसे पहले सूर्य कहाँ निकलता है हमारा? जापान निकलता है। अगर हम बात करेंगे भारत में कहाँ निकलता है, कि भारत में सबसे पहले सूर्य कहाँ निकलता है? तो अरुणाचल निकलता है। अरुणाचल प्रदेश में सबसे पहले सूर्य निकलता है। और छिपता कहाँ है सबसे बाद में? गुजरात में। ठीक है, हजार झीलों की भूमि किसे कहते हैं? ठीक है ना, तो फिनलैंड को क्या बोलते हैं? हजार झीलों की भूमि। वहाँ पे बहुत सारी झील पाई जाती हैं। फिनलैंड को जो है हजार झीलों की भूमि कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, उगते सूर्य का देश बता चुके आपको हम, जापान कहते हैं। ठीक है ना, और जापान के जो है यहाँ पे सीएम होगा नाम, जगह याद करते हैं, जापान के जो हैं राष्ट्रपति का नाम क्या है आप लोग बताएं? तो क्या है? शिंजो आबे हो जाएंगे। कौन है हमारे? शिंजो आबे हो जाएंगे। ठीक, अगला देखिए हम लोग, दक्षिण कोरिया कौन हो जाएंगे हमारे? मून इन जे हो जाएंगे। क्या होगा हमारे? मून इन जे। और उत्तर कोरिया के किम जोंग उन हो जाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, उगते सूर्य का देश किसे कहते हैं? जापान हो चुका था आंसर हमारा। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन होगा हमारा? तो क्या होगा हमारा? क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य हम पढ़ा चुके आपको अभी थे, इसका आंसर क्या होगा? राजस्थान हो जाएगा। छोटा कौन हमारा होगा? गोवा हो जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग हैं
भारत का सबसे ऊंचा बांध क्या होगा हमारा? टिहरी हो जाएगा। टिहरी क्या हमारा होगा? ये उत्तराखंड पड़ता है, भागीरथी और नदी पड़ता है। इसे टिहरी बांध को क्या बोलते हैं हम? राम तीर्थ भी बोलते हैं। राम तीर्थ क्या बोलते हैं? जलाशय सागर बोलते हैं इसे। टिहरी बांध है, टिहरी बांध के जो पीछे हमारा जलाशय उसे क्या बोलते हैं हम लोग? राम तीर्थ सागर बोलते हैं। ठीक, अब बात करते हैं हम लोग हैं हीराकुंड। हीराकुंड कहाँ पड़ेगा हमारा? हीराकुंड पड़ेगा हमारा जो है उड़ीसा में पड़ेगा हमारा, ठीक है ना। महानदी पड़ता है हमारा। और भाखड़ा नागल बांध जो हमारा है कैसे पड़ता है हमारा? सतलज नदी पड़ता है, ठीक है। अगला बात करते हैं हम लोग नागार्जुन। देख लीजिए, नागार्जुन जो बांध होगा हमारा, नागार्जुन जो बांध हमारा है कृष्णा नदी पड़ता है हमारा, ठीक है। तो ध्यान रखिए आप लोग, इसका आंसर हो जाएगा हमारा। अब देखो विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन होगा हमारा? अगर बात करेंगे तो क्या होगा हमारा? इंडोनेशिया का हमारा सबसे बड़ा द्वीप समूह हो जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखिए आप लोग। भारत में सर्वाधिक वर्षा किस स्थान पर होती है? सुन लीजिए आप लोग, एक क्वेश्चन बढ़िया आपका है कि भारत में सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? तो कहाँ होती है? जम्मू कश्मीर के लेह लद्दाख में सबसे कम वर्षा होती है, ठीक है। अगर बात करते हैं भारत में सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है, तो मेघालय में होती है। मेघालय में जो होता है मासिन राम क्षेत्र पड़ता है, वहाँ पर क्या होता है? की पाकाउन वर्षा होती है। थोड़ा सा देखते हैं हम लोग हैं, यानी दो पहाड़ियों जो होती हैं उनके बीच में जो होता है, दो पहाड़ियों के बीच में जब मानसून फंस जाता है इसे क्या बोलते हैं हम लोग? ये देखो की बन गई होगी हमारी, ये क्या बन गई हमारी? की बन गई। इसे क्या बोलते हैं? की पाकाउन वर्षा होती है। जब मानसून फंस जाता है तो क्या होगा? यहाँ पे कस के अधिक वर्षा होती है, ठीक है ना। तो क्वेश्चन ये भी आता है कि भारत का वह राज्य कौन है जहाँ पर की पाकाउन वर्षा होती है? क्या होगा हमारा? मासिन राम हो जाएगा। मासिन राम में सबसे अधिक वर्षा होती है, ठीक। अब बात करते हैं क्वेश्चन हम लोग कि भारत में सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? भाई बता चुके हम, जम्मू कश्मीर लेह लद्दाख हो जाएगा इसका आंसर। अगला देखो जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य क्या होगा हमारा? उत्तर प्रदेश हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के बाद बात करते हैं हम लोग, थोड़ा सा देख लें हम लोग। अगर हम बात करते हैं थोड़ा सा कि विश्व में सबसे जनसंख्या अधिक कहाँ होगी, क्वेश्चन आता है, ध्यान रखिए आप लोग, इसका आंसर भी बढ़िया है क्वेश्चन। तो नंबर 1 क्या हमारा होगा? चीन। चीन की जनसंख्या होगी हमारी सबसे अधिक होगी। चीन में जो है जनसंख्या सबसे अधिक होगी। और नंबर 2 क्या होगा हमारा? नंबर 2 हो जाएगा हमारा भारत। नंबर 2 हमारा क्या होगा? भारत। नंबर 3 क्या होगा हमारा? अमेरिका। अमेरिका भी में जनसंख्या क्या होगी? सबसे अधिक होगी, ठीक। नंबर 3 पे। नंबर 4 क्या होगा हमारा? इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में भी क्या होगी? जनसंख्या जो होगी सबसे अधिक होगी, ठीक। नंबर 5 क्या होगा हमारा? ब्राजील, ठीक। ब्राजील क्या है? नंबर 5 हो जाएगा। यूपी ने अभी क्या किया है? ब्राजील को जो है क्रॉस कर दिया है, ठीक। अगर क्वेश्चन आता है कि विश्व में जो है उत्तर प्रदेश का जनसंख्या में कौन सा स्थान है, तो क्या होगा हमारा? 5वां हो जाएगा, ठीक। क्या होगा हमारा? 5वां। क्वेश्चन अगर आता है कि यूपी जनसंख्या किससे अधिक है, तो ब्राजील से क्या अधिक है, बाकी सबसे कम होगी। ध्यान रखिए आप लोग। तो नंबर 1 क्या हमारा हो गया? चीन जनसंख्या में। नंबर 2 भारत। नंबर 3 अमेरिका। नंबर 4 इंडोनेशिया। नंबर 5 ब्राजील। यूपी राज्य क्या हमारा जो बस क्या होगा? नंबर 1 5 हो जाएगा हमारा, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। भारत की सबसे लंबी नदी कौन होगी? सुन लीजिए आप लोग, की में अंतर होता है हमारा, ठीक। थोड़ा सा दो शब्दों का खेल है, की और में। अगर क्वेश्चन आता है कि भारत की सबसे लंबी नदी, तो की क्या होगी? गंगा नदी क्या है? 2 देशों में बहती है। एक तो क्या होगा? भारत बहती है, दूसरा क्या होता है हमारा? बांग्लादेश में बहती है। तो क्या होगा? गंगा नदी क्या हो गया? की हो गया। भारत की सबसे लंबी नदी गंगा, इसकी लंबाई कितनी है? 25 हो जाएगी। और भारत में क्या होगी? गोदावरी हो जाएगी, इसकी लंबाई कितनी है? 1465। गोदावरी नदी क्या होती है? केवल भारत में बहती है, ठीक। ध्यान रखिए आप लोग, इसका आंसर क्या होगा हमारा कि भारत की सबसे लंबी नदी क्या होगी? गंगा हो जाएगी। गोदावरी क्या है? भारत में बहने वाली सबसे लंबी नदी क्या होगी? गोदावरी, जिसकी लंबाई कितनी है? 1465 हो जाएगी। यमुना की लंबाई कितनी है? 1345, ठीक। ध्यान रखिए आप लोग। यमुना कहाँ निकलती है? बंदरपुर पहाड़ी से निकलती है। और कावेरी कहाँ निकलती है हमारी? कावेरी जो होती है ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलती है। कर्नाटक जो है, बात करते हैं हम लोग, कावेरी जो है कर्नाटक राज्य से जो है ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलती है और तमिलनाडु में बहते हुए धीरे अपना जल जो है आप बंगाल खाड़ी में रहते हैं, ठीक है। तो आज के लेक्चर इतना रखिए हम लोग, धन्यवाद।